भैंस कटिया बिकाओ, कोई भैंस कटिया बिकाओ। अरे भाई हमारी बिक्री है, आ जाओ। कहाँ है भाई साहब, तुम्हारे भैंस दिखाओ। अच्छा आ जाओ तो मैं दिखाऊं अपनी भैंस। यूरी हमारी भैंस। भैंस तो ठीक है, कितने रुपए मांग रखे हैं? तुम ही बता दो। 40 रुपए किलो लेंगे। समझ रहे हो, समझ रहे हो आप? भाई साहब भैंस खरीद रहे हो चीनी?